मिस्टर तनन साहब, आपका फोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है। कोई आपसे बात करना चाहता है। तनन जी, कृपया बात को समझिए, फोन उठाइए। हेलो मिस्टर तनन, प्लीज पिक अप द कॉल। आपका फोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है तनन जी, कृपया बात को समझिए, फोन उठाइए। तनन साहब, आपके बड़े भाई का कॉल आया है।